बात नहीं। आ जाओ नजीक, नजीक आ जाओ, नजीक नजीक। दर्द कहाँ होता है ये साइड में क्या? ये इधर है। ये ठीक है ठीक है ठीक है। ये यहाँ कुछ दर्द होता है क्या? हाँ यहाँ भी पेन होता है। चलो ठीक है। ये शोल्डर में होगा, शोल्डर में होता है क्या? हाँ। ठीक है। सांस खींचो लंबी, नहीं। लंबी सांस खींचो, सांस सांस। क्या हुआ? टूटी गर्दन? अच्छा लग रहा है लेकिन। अब क्या हुआ? फील क्या हो रहा है? बस एकदम रिलैक्स। रिलैक्स लग रहा है ना? पहले से गर्दन थोड़ी टूट गई तो और रिलैक्स लगेगा। सांस खींचो, सांस खींचो, छोड़ दो। क्या हुआ? लफ्ज नहीं आ रहे कि मुंह में, क्या बोलने का क्या नहीं। नहीं। चलो ठीक है। रिलैक्स हुआ क्या? बॉडी रिलैक्स हो गई, गर्दन रिलैक्स हो गई। हाँ। बेटर लग रहा है थोड़ा बहुत। ये साइड में छोड़ो। क्या क्या टूटा? हड्डी टूटी? नहीं। इधर से आओ। ये नीचे, नीचे गर्दन के नीचे ले। क्या टूटा? हल्का हुआ क्या? रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। ओके। इधर फोकस करने का। अब उधर से जाओ, इधर फोकस करो मेरी तरफ। आराम से आराम से। नजीक ले लो पैर। हल्का। ओके। बस छोड़ दो। ये सब। ओके। वन साइड टर्न लो, वन साइड टर्न। रिलैक्स। हाथ आराम से ढीला छोड़ो, पैर नीचे। हाँ। यहाँ पकड़ो इसको, पकड़ो इसको ऐसा। टूटा क्या? अपोजिट, अपोजिट। वन साइड टर्न, लूज बॉडी, अपोजिट वन साइड टर्न। हाँ, ये यहाँ रखो, घड़ी मारो, मारो घड़ी। क्या टूटा? हड्डी? रिलैक्स रिलैक्स। ओके। उठ के बैठ जाओ। क्या बेटर लग रहा है अभी? पैर छोड़ो नीचे। अभी रिलैक्स लग रहा पैर है। पैर नीचे छोड़ो, दोनों पैर, दोनों पैर, पैर नीचे छोड़ो। यस। हाँ छोड़ो, रिलैक्स। अब पैर सीधा। यहाँ मेरे हाथ पे हाथ रखो, रखो मेरे हाथ। हाँ। क्या टूटा? रिलैक्स लग रहा है क्या? हाँ। आराम से ये साइड। ठीक है। बस। स्टिफनेस बॉडी एकदम रिलीज हो गई। सांस खींचो आराम से। ठीक है, सांस खींचो। ओके ओके। कुछ दर्द वगैरह नहीं? पहले से दर्द वगैरह कुछ है क्या? फ्रेश हो गई ना बॉडी? हाँ। चल के देखो, वार्म अप करो। ये पर इधर वो है चाहिए। दर्द है क्या? हाँ। थोड़ा चल के देखो।
थोड़ा चल के देखो, पहले से जो बॉडी में जो स्टिफनेस था राइट साइड में, तो वो राइट साइड का स्टिफनेस कितना कम लग रहा है? एकदम अलग लग रहा है। अलग लग रहा है। हाँ। अलग यानी रिलैक्स फील हो रहा रिलैक्स फील हो रहा है। है। हाँ। बैठो बैठो। पहले क्या दर्द था अभी, और एक 15 मिनट की ट्रीटमेंट में आपको क्या फील हो रहा है? बट एक रिलैक्स लग रहा। रिलैक्स लग पूरी राइट बॉडी दुख रही थी पहले। हम्म। मतलब थोड़ा हल्का हल्का दर्द था और ज्यादा दर्द यहाँ था। तो अभी कम हो गया। अभी कम हुआ। ठीक है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं।